अब आ गए अंदर, आपको मछलियाँ दिखाते हैं, फिर मिलते हैं आपसे बाहर। हेलो दोस्तों, उस्मान व्लॉग में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम फिर आए हैं देहरादून आए हैं दोस्तों, और देहरादून में चिड़ियाघर के आए हैं, चिड़ियाघर में जू में। तो ये सामने हमने एंट्री कर ली है, ये बच्चों का है खेलने का, और इधर ये सामने आप देख सकते हो सारा बच्चों का खेलने का है। और अब देर नहीं करके जल्दी से आपको दिखाते हैं दोस्तों इस चिड़ियाघर के अंदर क्या क्या है। तो चलो चलते हैं। तो इधर चलते हैं दोस्तों सामने, पहले बर्ड देख लेते हैं सारी, ये चिड़िया तोते जो भी है, फिर आगे का दिखाते हैं आपको। चलते दोस्तों, मौसम ख़राब हो रहा बारिश का, तो इसलिए जल्दी जल्दी कोशिश करते हैं कि जो जो चीज़ हम दिखा सकते हैं आपको जल्दी जल्दी दिखाएं। ये सामने झूले वगैरह दोस्तों, इसके ऊपर एक्टिविटी कर सकते हैं आप, तो हमें नहीं करनी, तो हम आपको दिखा रहे हैं।
देख लो दोस्तों आप। दोस्तों अब चलते हैं मछलियाँ देखने। अंदर मछलियाँ हैं रंग बिरंगी। 50 रुपये का एक टिकट, एक बंदे का टिकट है। तो अब चलते हैं इसके अंदर। जल्दी करते हैं दोस्तों, देर नहीं करते। अब आ गए अंदर, आपको मछलियाँ दिखाते हैं, फिर मिलते हैं आपसे बाहर।
दोस्तों ये थी चिड़ियाघर की वीडियो देहरादून की। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को। और दोस्तों बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हम जो भी वीडियो डालें सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे। और मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।